ऐसे टाइप जो भी ड्राई ग्राइंडर होता है रिपेयर करने सब जब लेके आता है आपको ऐसे प्ले देखने को मिलते हैं, साउंड हो रहा है, तो आप इसको क्या करते हो, बैरिंग को चेंज कर देते हो। बैरिंग तो बड़े से चेंज होता है, बड़े से मूव करते हैं। इसमें एक प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलता है, मशीन जब भी चलते बहुत ज़्यादा हीट होता है, उसको रिपेयर आप नहीं कर पाओगे, कितना बार भी आप बैरिंग उसको चेंज कर दो। ये डंगचंग कंपनी का मशीन है, मैंने ऐसे बहुत सारे मशीन को रिपेयर किया है। बैरिंग चेंज करने के बाद मशीन में हीट स्टार्ट हो जाता है, मशीन में इतना हीट होता है मशीन को चला नहीं पाते हैं। इसका कारण मेरे को पता नहीं चला है। कोई फ्रेंड्स बता सकते हो तो कमेंट करके बताना, ये प्रॉब्लम क्यों होता है, बैरिंग चेंज करने के बाद हीट बहुत ज़्यादा होते हैं, ये होने का क्या कारण है। मैंने जो भी रिपेयरिंग शॉप है उससे पता किया है, उसने बोला है आगे वाला जहाँ पे फिटिंग होता है ना, वो फिटिंग करने के बाद बैरिंग चेंज करने के बाद बहुत ज़्यादा हीट होता है, उसको रिपेयर नहीं कर सकते। उसका कारण हमें पता नहीं चला है। मैंने एक मशीन ऐसे रिपेयर किया था, बहुत ज़्यादा हीट हो रहा था, कस्टमर को मैंने नया मशीन खरीद के दिए हैं, तो मेरे को भी पता नहीं चलता है इसमें क्या फिटिंग्स है। इसको खोलने के बाद बैरिंग चेंज करने के बाद मशीन इतना हीट क्यों होता है, तो इसके अंदर जो बैरिंग फिटिंग्स है कुछ अलग होगा। तो ऐसा हो सकता है मार्केट में जो चालू बैरिंग हम फिटिंग कर रहे हैं इसके फिटिंग्स और वो बैरिंग का फिटिंग्स अलग है, इसी वजह से ऐसे प्रॉब्लम हो रहा है। तो मेरे को जानकारी नहीं है, मैंने रिपेयर करके भी देखा है, खोल के जब मशीन चलाएंगे तब भी उसमें साउंड आपको देखने को नहीं मिलते हैं। इसमें आगे वाला फिटिंग्स में बैरिंग चेंज करने के बाद मशीन बहुत ज़्यादा हीट करते हैं, तो इसलिए मैं ये मशीन रिपेयर नहीं करता हूँ। तो मेरे को भी ये काम सीखना है। कोई फ्रेंड्स इसके बारे में जानकारी है तो कमेंट करके बता सकते हो, उसका वीडियो भी शेयर कर सकते हो। ये होने का कारण क्या है, कौन सा बैरिंग इसके लिए सही होगा और कौन सा बैरिंग इसमें फिट करना चाहिए, इसका कारण मेरे को पता नहीं चला है। जो भी शॉप ओनर है ऐसे काम करते उससे भी पूछा है, उसने भी बोला है इस मशीन में बैरिंग चेंज करने के बाद ऐसे प्रॉब्लम होते हैं। मशीन बड़े चल रहे हैं, साउंड से आपको पता चल रहा है, तो ऐसे मशीन वो रिपेयर नहीं करते। आगे वाला जो कंप्लीट सेट मिलते हैं कंप्लीट खरीद के फिट कर देते हैं, बड़े से चलता है और बैरिंग जल्दी डैमेज भी नहीं होता है, बहुत दिन तक चलते हैं, 6-7 साल से भी ज़्यादा चल जाता है। तो आप सोचो ऐसे मशीन आपने खरीदे, उसमें आगे वाला बैरिंग प्ले हो गया, उसको रिपेयर नहीं हो रहा है, तो एक कारण क्या है। ये तो चाइनीज़ मशीन, मैंने रेलवे कंपनी मशीन भी ओपन करके देखा था, उसमें भी ऐसे फिटिंग्स प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। बॉस, मार्केटा, डिवॉल्ट ऐसे मशीन मैंने देखा नहीं है, हो सकता है उसके अंदर फिटिंग्स अच्छे हो, ये जो मशीन का फिटिंग्स है सही नहीं है, इसी वजह से ऐसे प्रॉब्लम हो रहा है। तो हमें जानना है प्रॉब्लम ऐसे होने का कारण क्या है। कंपनी मशीन में सेम प्रॉब्लम होता है ना, मार्केट में जो चालू मशीन होता है उसके अंदर जो फिटिंग्स है वो सेम होता है, इसी वजह से ऐसे प्रॉब्लम होता है। तो मेरे को जानकारी नहीं होता है, इसी वजह से इसको रिपेयर नहीं कर पा रहे। कोई फ्रेंड्स ऐसे जानकारी जानते हो तो कमेंट में शेयर करना। ये मशीन बैरिंग चेंज करने के बाद क्यों हीट होता है, हीट होने का कारण क्या है, रिपेयर करें तो कौन सा बैरिंग इसमें फिट करना चाहिए, कैसे फिटिंग करना चाहिए, उसका वीडियो भी आप शेयर करना।